तो देखिए B360H5-M14, तो इसमें प्रॉब्लम है कि ऑन करते हैं, देखिए ऑन किया, यहाँ पे कार्ड भी लगा रखा है, तो VGA केबल लगाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे VGA पे नो कोई भी सिग्नल नहीं आएगा। ब्लैक सिग्नल तो कई बार आ जाता है बट वो, लेकिन उसमें ग्राफिक्स नहीं बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे USB केबल मैं अपना लगा रहा हूँ कीबोर्ड, तो कीबोर्ड में आप देखेंगे, देखिए कीबोर्ड में ये वाली LED ग्लो कर रही है, लेकिन VGA पे कुछ नहीं आ रहा है। देखिए अभी मैं दोबारा से कीबोर्ड लगाता हूँ, यहाँ पे नहीं चल रहा है, दोबारा से लगाऊंगा ये चलेगी, ठीक है। तो इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम आपको बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे VGA केबल लगा है, स्क्रीन पे कुछ भी नहीं आ रहा है, ओके। तो ये है हमारा प्रॉब्लम, और इसका सॉल्यूशन हम आपको वीडियो में आखिरी तक देखिए, हम आपको बताएंगे इसमें सारी चीज़ें, पूरा प्रॉब्लम कैसा है। तो आप इसको स्किप मत करिए वीडियो को, नहीं तो आपको इसको सॉल्यूशन नहीं मिलेगा इसका कि क्या है। तो बेसिकली मैं बताना चाहूँगा कि दोस्तों कि ये फ़ैन हम निकालेंगे कि फॉर द सफिशिएंट रिपेयरिंग के लिए, तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो फ़िलहाल हमने इसको रिमूव कर लिया, आप चेक करते हैं। दोस्तों एक चीज़ बताना चाहूँगा, कई इंजीनियर, बहुत सारे बड़े इंजीनियर होते हैं जो सोचते हैं कि पार्ट ख़राब है उससे तुरंत उठा लाते हैं, तो आपको ये ध्यान देना है। देखिए अभी मैं इसको निकालूँगा, तो मैंने फ़र्स्ट टाइम भी फ़ैन को देखा है, देखिए इसमें बहुत सारे डस्ट हैं, आप देखेंगे पूरा डस्ट से भरा हुआ है, इसकी वजह से भी आपका डिस्प्ले नहीं आएगा। ये देखिए पूरे CPU सॉकेट में चारों तरफ से और इस प्रोसेसर पे भी, तो आप ध्यान दीजिए, देखिए पूरा डस्ट भरा हुआ है, तो इसके वजह से भी डिस्प्ले नहीं आएगा। तो आप खोल के देखिए, ठीक है। तो जो इंजीनियर ने विजिट किया था तो इसमें ये देखा नहीं था, गलती कर दिया यहाँ पे। तो अब हम क्या करते हैं, दोबारा से लगा के देख लेते हैं, फिर हम इसका रिपेयरिंग करेंगे, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होगी तो, क्योंकि ऐसे तो हम कर नहीं सकते बिना चेक किए। तो फ़िलहाल अभी ऑन कर लेते हैं इसको और चेक कर लेते हैं। तो अभी ऑन किया, ये देखिए फ़ैन चल गया है। कार्ड में आप देखोगे तो यहाँ पे लाइट आ जाएगी, लाइट आ गई है, और डिस्प्ले में अभी कुछ नहीं आया। अभी डिस्प्ले में ये लाइट जल रही है, अब देखिए सामने जो वाइट लाइट जल रही है, लेकिन ग्राफिक्स नहीं आ रहे हैं। तो प्रॉब्लम है इसमें, ऐसा कुछ नहीं है, चल रहा होगा, हो सकता है डस्ट वगैरह वजह से, तो कोई खासा असर नहीं है। तो फ़िलहाल मैं इस वीडियो में बताना चाहूँगा दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे कुछ यहाँ पे रेगुलेटर लगे हुए हैं, यहाँ पे देखिए 3 IC लगे होते हैं, इनके वजह से भी प्रॉब्लम्स आते हैं। तो देखिए जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए, तो ये 3 कंपोनेंट लगे होते हैं, इनको चेंज करना होता है जितने नंबर के लगे होते हैं। तो फ़िलहाल मेरे पास देखिए, ये देखिए 1 2 3, इसको हम रिप्लेस करके देखेंगे। तो डोनर बोर्ड हमारे पास सेम हमने यहाँ पे ले रखा है। अब देखिए ये सेम बोर्ड है, सेम बोर्ड है, रिजेक्शन से इस IC ख़राब है इसमें, तो हमने इसको ले रखा है। ये तीनों स्वैप करेंगे, तो फटाफट निकालते हैं पहले तीनों को, फिर हम दिखाते हैं आपको चेंज करके। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हम सारी बातें जो है बिहाइंड द सीन हम बताते रहते हैं कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो देखिए ये हट गया, और इस कंपोनेंट का भी रखिए यहाँ पे। और दूसरी चीज़ मैं बता दूँगा, अगर आपने ये चेंज कर लिया फिर भी नहीं हो रहा है, तो फिर ये पोर्ट आपको रिप्लेस करना होगा। देखना होगा कि जो इसके कनेक्शन है, ये पोर्ट के ट्रैक कट जाते हैं, उसके वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो फ़िलहाल हम डोनर बोर्ड से उठाते रहेंगे कंपोनेंट और लगाते रहेंगे। तो कंपोनेंट निकाल लेते हैं दूसरे का भी। तो फ़िलहाल दोस्तों ये जो कंपोनेंट है हमने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है, देखिए। तो हम क्या करेंगे, इधर से ये जो कंपोनेंट है हमने इधर यहाँ पे रखा है, फॉल्टी इधर है और गुड इधर है, देखिए, ठीक है। ये कंपोनेंट इधर रखा है, तो रडार में नहीं है। तो फ़िलहाल हम क्या करते हैं दोस्तों, इसको लगा के देखते हैं। तो फ़िलहाल इस केस से हम निकाल लेते हैं, जिससे इजीली हमें लगाने में मदद मिले। तो चलिए केयरफुली लगाते हैं, नहीं कई बार क्या होता है कंपोनेंट इधर उधर छिटक जाता है, तो इसके वजह से भी ढूंढने में टाइम लग जाता है। तो
यहाँ पे हमने प्लेस कर दिया इसको कंपोनेंट को। सेकंड कंपोनेंट प्लेस कर देते हैं। और ये हो गया। अब हम इधर इसको ले लेते हैं, ठीक है। अब इधर से थोड़ा सा फ्लक्स इस्तेमाल करेंगे इस पर और फिर बोर्ड को करेंगे। तो बोर्ड तभी आप इजीली रिपेयर कर पाओगे जब आपके पास कंसंट्रेशन और आँखों की विजिबिलिटी अच्छी है। नहीं तो इसमें तो ये हो गया दोस्तों। अब चलिए इसको लगा के हम देखेंगे। इससे कुछ इम्प्रूव हुआ नहीं तो फिर हम वीजे केबल भी वीजे पोर्ट भी चेंज करेंगे। वीजे केबल तो हमारा ठीक ही ऑलमोस्ट, क्योंकि हमारा सेटअप का है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं कनेक्ट करके। वीडियो 7-8 मिनट की हो चुकी है ऑलरेडी। अब ऑन कर लेते हैं इसे। कार्ड भी लगा लेंगे, इससे ऑन का भी पता रहे आपको। देखिए बोर्ड ऑन हो चुका है, लाइट जल चुकी है इसमें। और डिस्प्ले पे देखें तो अभी भी देखिए डिस्प्ले पे ब्लैक स्क्रीन है और वाइट हो गई है। जैसे इसमें कीबोर्ड की बात करें तो कीबोर्ड पे भी हम लगाएंगे तो देखिए यहाँ से कीबोर्ड पे लाइट आ गई है। यहाँ पे देखिए ये रही लाइट, ओके, लेकिन स्क्रीन पे नहीं आ रही। तो चलिए आई एम गोइंग टू शो यू और आफ्टर रिप्लेस द वीजे मैं आपको दिखाता हूँ। वीजे इसमें 100% ख़राब है कनेक्टर, हम इससे निकालेंगे फिर आपको दिखाते हैं।